मैं मिट्टी नहीं, भरोसा उठाता हूँ। हर वार में ताकत है, पर हर हरकत में हिसाब। लोग मुझे शोर कहते हैं, पर बिना मेरे नींव नहीं बनती। मैं वजन गिनता नहीं, निभाता हूँ। जो बोझ कोई और नहीं उठाता, वही मेरी पहचान है। रास्ता लंबा हो या छोटा, रुकना मेरी फितरत में नहीं। मैं तेज नहीं चलता, पर पीछे कुछ ढीला नहीं छोड़ता। दबाव मेरा काम है, शिकायत मेरी आदत नहीं। मजबूती शोर नहीं करती। मैं दिन भर घूमता रहता हूँ, भार संभालता हूँ और फिर भी रुकता नहीं। हर इमारत की शुरुआत मेरी थकान से होती है। और ऐसी ही और वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें।